शॉर्ट वीडियो में अगर आपको इस तरह का साउंड चाहिए बैकग्राउंड में, जैसे कोई हंसने का आवाज़, कोई गाड़ी का आवाज़, कोई म्यूजिक हो, तो कहाँ से हम लेंगे। बेस्ट सपोर्ट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आपके लिए एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है VN सॉफ्टवेयर। इसके ऊपर बहुत सारा इफ़ेक्ट साउंड जो है आपको फ्री में मिल जाएगा और ये सॉफ्टवेयर पे आप वीडियो भी एडिटिंग कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीक़ा से। ये है VN सॉफ्टवेयर, बिल्कुल फ्री में आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आइए देखते हैं यहाँ पर हमें कहाँ पर मिलेगा इफ़ेक्ट साउंड शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए। इस तरीक़ा से VN सॉफ्टवेयर को हम ओपन कर लेंगे और प्लस का बटन दबाएंगे और न्यू प्रोजेक्ट पे जाएंगे और यहाँ से मान लीजिए कि ये हमारा एक वीडियो है, हम ले लेते हैं और इस पे हमें बहुत सारा इफ़ेक्ट डालना हो। अब मान लीजिए कि ये आपका वीडियो यहाँ पे खुल गया है और ये वर्टिकल पोजीशन में वीडियो है। उसके बाद यहाँ पर हम जाएंगे ऑडियो प्लस, जहाँ पर दिया गया देखिए ये ऑडियो प्लस में जाएंगे और यहाँ पर अगर आपको बैकग्राउंड म्यूजिक डालना है तो आप अपने मोबाइल से म्यूजिक डाल सकते हैं, जो आप यूट्यूब के लाइब्रेरी से डाउनलोड करके यहाँ पर आप म्यूजिक डाल सकते हैं। और ये जो रेड वाला जो है, इससे में आप आवाज़ को रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। डायरेक्ट आपको कुछ आवाज़ बोलना हो किसी वीडियो में तो आप आवाज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर कोई इफ़ेक्ट चाहिए वीडियो में, जैसे कोई हंसने का आवाज़, गाड़ी का आवाज़, तो यहाँ से हम लेंगे। यहाँ पर आएंगे, यहाँ से अगर आपके पास आवाज़ है, आपके फाइल में कोई आवाज़ है तो यहाँ से आप ले सकते हैं। नहीं तो आप यहाँ पर जाएंगे कार्टून वाले में, यहाँ पे देखिए बहुत सारा कार्टून में, अगर आप कार्टून का वीडियो बनाते हैं कोई, तो इस तरीक़ा का आपको आवाज़ मिलेगा। देखिए आप सुनिए किस तरीक़ा का आवाज़ सब आता है। अब मान लीजिए आपको इस तरह का आवाज़ चाहिए, इसमें अलग अलग तरह का आवाज़ है। देखिए सुनिए किस तरह का आवाज़ है। ये बिल्कुल फ्री है, आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं और इससे आप पैसा कमा सकते हैं शॉर्ट वीडियो में डालकर। और यहाँ पर फनी आवाज़ चाहिए कोई, यहाँ पर हम फनी में जाएंगे। कोई हंसने का आवाज़, अमेजिंग, ये सब यूज कर सकते हैं। यहाँ से आपको चॉइस करना है, ये आपके वीडियो में लग जाएगा। यहाँ पर बहुत सारा दिया गया है, देख सकते हैं, कर सकते हैं। यहाँ से आप कोई भी यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में। जैसे मान लीजिए कि मुझे ये वाला साउंड यूज करना है तो मैं यहाँ से चॉइस करूँगा। यहाँ पे ये आकर के लग गए, देख सकते हैं। यहाँ से हम प्ले करेंगे तो इस तरीके से साउंड आएगा। तो देखिए ये आ रहा है इसमें साउंड किस तरीके से। और भी आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए जैसे कोई गाड़ी का चलने का आवाज़ वगैरह लेना हो, ट्रैफिक का, तो इस तरीके का यहाँ पर बहुत सारा दिया गया है। बिजली कड़कने का आवाज़ हो, बारिश का आवाज़ हो, इसमें सब कुछ दिया गया है। फ्री है, इसमें कोई कॉपीराइट वगैरह नहीं आएगा। यहाँ से आप बिल्कुल फ्री में यूज कर सकते हैं। यहाँ से आपको कोई टाइटल वगैरह लिख कर डालना हो, यहाँ से आपको कुछ लिखना हो, यहाँ पर आप ये सब टैक्स वगैरह ले सकते हैं। देख सकते हैं कि अलग अलग डिज़ाइन में ये सब टेम्पलेट बनाया गया है, यहाँ से आप डाल सकते हैं। ये सब बिल्कुल फ्री है, कोई इसका इसमें चार्ज नहीं देना है।